में जितनी मछलियां वो निक्कियां निक्कियां मगर सिखरियाड़ वो बड़े मोटे मोटे नजर आए थे। अस्सलाम वालेकुम जनाब नाजरीन, क्या हाल है जी? ठीक हो, खैरियत है? अच्छा आई अस मौजूद यूनियन कौंसल बारल ना एक गाँव का बिल्ला पैड़ियाँ करी थे माशाल्लाह इसलाह से कसा ही बैठे ने खूबसूरत जहा कासदा और पीछे तो रौनक देखने सो पानी शानी और वो एक बड़ी पहाड़ी भी एक रास्ता का असली आया इतने और हमारे पीछे भी तुम देखने सो कि खूबसूरत नीला पानी से नजर रखने सी ऐसा मौजूद है अतीक साहब भी उन्होंने भी गपशप कर सो यह जी जगह दी एक कुदरती आबशार दी इतने एक वाटरफॉल का माशाल्लाह एक बहुत खूबसूरत इसलिए जो मौसम था यो झाड़े ना मौसम था लेकिन फिर भी इसी पानी रवानदार एक अच्छा सीन था इतने जो सावन भादरा था उसी तो इसमें रौनक माशाल्लाह और दोबाला इसलिए तुम सीन चेक करो क्या ही सीन है जी इस वाटरफॉल में। और अतीक साहब भी थे जरा के सीधे पदरे होने इसका पानी चेक करोगे खूबसूरत नीला चाक पानी साफ सुथरा पानी थले से बटे भी दिसने से इधर पहाड़ गया छड़ गया ऊपर एक घना जंगल था और इस एक कुदरती जी आबशार और पहाड़ों में दरमियान चा पानी देखा पीछे एक पहाड़ी की खूबसूरत जी आबशार की इतने बई दुनिया में सारिया टेंशन बंदा भुली इस और अतीक साहब को जुलिया था उन्होंने पूछने कि उन्हें इतने अच्छी क्या महसूस। नाजरीन अस खलते ने एक कस्सा विच उस डिटेल तुसा की उस्मान साहब दसी सारी नहीं सारी कस्सा जिस अस आया तो सच्ची गल यह कि इस आबशार की देखी तो असा की जी थकावट सी सड़कें नहीं पाज त्रुट ने असा की यानी हड्डियां पस्सियां सड़ियां थोड़ी बहुतियां फिरियां त्रेडियां हुई सी बिल्कुल असें खत्म हुई और बड़ी मज़ेदार और खूबसूरत तरीन जगह दी है। छब्बर है एक जिसकी आबशार भी आखने वाटरफॉल भी आखने। अब इतने वाटरफॉल की जी ऊंचाई दी यह अगर तुम उस्मान साहब दसी सकें तो तकरीबन 20 फुट जरा था यह उच्ची वाटरफॉल है और इसने पीछे मुड़ी जी खोड़ी उसने अंदरा भी में होता है सुकी नहीं एक पास यार इस किस्म का बट्टा उस विचा यानी यो एक अलग किस्म का बट्टा था जरा क्या आखने सी इसना यानी स्लेटी टाइप रंग ऐसा यानी इस्तेमाल आना है आला यानी ये बट्टे जो उस खोड़ी अंदर लभे असेंगी ये आले बट्टे ये आले इस यानी लिखन बड़ा सही आना अगर तुम देखो ना ये यानी लिखने में इस्तेमाल आने किसी जमाने में ये स्लेटा होनी स्लेट टाइप या स्लेटी टाइप इसे आखी सकने। फिर यह जी उपरा पहाड़ी बिचा पानी कहना इस बुन थले जी डाब ही इसकी डाब तकरीबन 3 फुट की कट नहीं है इतनी दी और मुनासिब डूंगी भी दी हूँ इसी बड़े ने अस क्योंकि शामी टाइम है पानी भी ठंडा आना कत्या ना मौसम अजकल असियो भी गुजरी होना कत्या ना हूँ पानी ठंडा हो गया हूँ भी बनना मुश्किल है मगर इंतहाई खूबसूरत जगह दी और सड़कों को बहुत ज़्यादा वैत है 300 या 200 फुट दूर है यानी अगर कोई बंदा आशना चाहे इतने तो बहुत ही खूबसूरत व्यू है इतने देखने वाली जगह दी और दाएं बाएं बहुत खूबसूरत पहाड़ियाँ ही अस इसी बात पहाड़ी भी जगह दसा जी कि कितनी खूबसूरती थी इस इलाके की और यानी आई जंगली जे असें अशने राह लभे असा की फुल लभे वो भी तरह तरह ने फूल अगर उस्मान साहब से अपनी कंडी ने पीछे दे सकें बहुत ही खूबसूरत फूले सूहे नीले पीले यानी बड़ा और गनीरे ने बूटे इतने बहुत ज़्यादा असा की नज़र आए और बहुत ही खूबसूरत व्यू है इस इलाके पूरे ना तो इंशाअल्लाह अजीज़ अस मजीद यानी क्या आखने इस इलाके की जी खूबसूरती थी उसकी एक्सप्लोर करने की कोशिश करने जी जी यही वाटरफॉल है जी ये छब्बर है ये छब्बर भी कमाल नहीं जगह दी और गर्मियों में नहाते वास्ते बहुत ज़बरदस्त जगह दी है इतने अगर कोई बंदा अच्छा यानी क्या है उसकी नहाते नहीं गला या गर्मी दूर करने नहीं गला इसको बेहतरीन जगह कोई नहीं। हमारे बिल्कुल पीछे ऊपर इतनी ऊँची ऊँची पहाड़ियाँ और बिशकार पहाड़ियाँ ने जगह दी यानी कम अज कम ना करने 200 फुट ऊँची पहाड़ी दी है इतनी खूबसूरत पहाड़ उस ऊपर मुड़ी चीड़ा ने बूटे और इसने थल्ला अजीब जहा बूट रेतला बट्टा उसने थल्ला है स्लेटी जी थी यानी बहुत ही खूबसूरत व्यू है ये पहाड़ अगर दस सकें इस पर यानी उस ऊपर को निशानात लगने के जंगू तनाते थे अच्छे ना इतने गर्मियों में ऊपर भी निशान है इतने भी निशान साबने ने असें लभे के गोया या इसी को ग्राएं मोड़े ने लोग अच्छे इतने नहाने वास्ते क्योंकि तैराकी वास्ते भी बहुत ज़बरदस्त यानी कुदरती एक स्विमिंग पूल है यो तो इसकी लोग अच्छे नहाने वास्ते भी अच्छे क्योंकि दूरा दूरा छाली और छोपे मारने वास्ते बड़ी बेहतरीन जगह दी है। ना शासों की भी नहीं ना क्या था मगर बहुत खूबसूरत फूल है पूरा जंगल यो भरया ना इन फूलों से गाड़ी ऐसे राह चलना ऊपर है और यार राह चलता थोड़ा दसा अब एक बुन बू बड़ी डा भी उसी दो चीज़ों में जितनी मछलियाँ वो निक्कियां निक्कियां
मगर सिखरियाड़ भी बड़े मोटे मोटे नजर आए थे। यानी ये दो चीज़ों पानिया में देखियो। मछली अंगली इतनी होसी मगर सिखरियाड़ जोड़ पले हले ने सिखरियाड़ लगना मछली शछली खाई तो जोड़ सेहतमंद है। उस्मान साहब पहाड़ी देखने पूरी पहाड़ी की देखो आगे बहुत बड़ी डावी नहीं थी, कम अज कम 50 गज लंबी डावी। इसी जी निकी निकी मछलियाँ और बहुत ही खूबसूरत। इससे अगे भी मुड़ी बहुत बड़ा यानी क्या उसकी द्रमन नजर आया पूरे द्रमने जिला सामन पादरा होना उसी जो पानी चढ़ना उसी पूरी एक क्या उसकी नहर बनी है उसकी पूरा इलाके बुना तक। यानी इतनी खूबसूरत तरीन यानी यह वादी है। और इस वादी विच यानी ये जो कस अशनाना यो बिलों पैड़े वाला कस यो भी इसी खूबसूरती बहुत इजाफा करना। और इस इलाके नहीं हो रही कुछ चंद चीज़ें मसलन लोग इतने प्याज बू लाने, उसके बाद थूम आना, हरियाँ मर्चियाँ आनियाँ, ये चीज़ा भी बहुत सारिया इतने लोग लाने इस इलाके में क्योंकि पानी इतने अल्लाह ने शुक्र बहुत सारा आना। तो पनीरी शनीरी जी नहीं है प्याजा नहीं जी बीज रखी तो करने ने वह भी इस इलाके बहुत लोग खन्ने। ये चंद चीज़ां जी आनियां इतने हूँ अस लगी टक्की सीन चेक करो कोट बारल ने ये जी नाजरीन दिसना जरा कि निका जा गुंबद दिसना है जो बारला ना जी जामिया मस्जिद सब तो बड़ी यह वादी। और ये जो ऊपर से दिसना है कोट दिसना है सारा जरा इसी असली एक वीडियो पहले भी आई सी मार्केट ही बस देखी उसी जरूर बड़ा ही खूबसूरत इलाका था जो यह वह जगह दी ऊपर कर रहा है। तुसों की वीडियो पसंद आई है वीडियो पसंद अच्छा लाइक शेयर कमेंट करो। एक नई जगह एक नई वीडियो से फिर मुलाकात होती।